Morning student, today I am going to teach combined sound of words vowel I. ओके बेटा, अभी तक हमने आपको साउंड्स लिखवाए हैं, आई साउंड्स के, आई वावल्स के. ओके, साउंड ऑफ वर्ड्स इन, इट, एग. ओके, तो आज मैम आपको सारी साउंड्स एक साथ लिखवाएगी आई वावल के. ओके, नाउ लुक हियर. bib, b b I b, bib. ओके, टू कमेंट साउंड मीन्स होता है बेटा जो भी आई वावल के साउंड्स होते हैं, जो अभी तक मैम ने आपको करवाया, इन, इड, ओके, एग, वो सारे साउंड्स आपको लिखने हैं. ओके, ना नेक्स्ट निब. आप अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हो, आपको जो भी लर्न है. निब, हेड, साउंड ऑफ इब, साउंड ऑफ वर्ड्स इब, और वावल कौन सा यूज हो रहा है, आई. ओके, निब, निब के बाद नेक्स्ट हेड, एच आई डी, head, her, it. Okay, next sound of it, sound of words it. Hit के बाद next lid, L I D. LID, la, it. ओके, नेक्स्ट ये साउंड ऑफ मैम ने पहले इब, साउंड ऑफ वर्ड्स इब, फिर नेक्स्ट मैम ने लिखवाया एट, साउंड ऑफ वर्ड्स एट. नेक्स्ट R I B, rib, K I N, sound of words in. F I N, fin. F is for I and in. Okay, W I N, win. Okay, sound of words in sound. Okay, sound of words in. F I T, for it. ओके, साउंड ऑफ वर्ड्स इट. ओके बेटा, कमेंट साउंड मीन्स सारे वो जो आई वावल्स के सारे साउंड्स हैं, मैम उनको एक साथ लिखवा रही है आपको. ओके, आपको जो भी लर्न होता है आप लिख सकते हैं. ओके, मैम को जो लर्न है मैम लिख रही है. ओके, H I T, her, it, hit. ओके, नेक्स्ट B I G, egg, sound of words egg. Okay, number 12 P I G, sound of words egg. मैम ने आपको इब साउंड वर्ड्स, इट साउंड वर्ड्स, इन साउंड वर्ड्स, इट साउंड एंड एक साउंड ऑफ वर्ड्स एक साथ मैम ने आपको कंबाइंड लिखवाए. ओके बेटा, नाउ सो लेट्स रीड. मैम के साथ पढ़िए, स्पीक विद मी. B I B, ब इब, बिब. N I B, न इब, निब. H I D, ह इड, हिड. L I D, ल इड, लिड. R I B, र इब, रिब.
KIN kin, FIN in fin, WIN in win, FIT for it fit, HIT it hit, BIG big, PIG pig। बेटा आपके आई वॉवल्स के सारे साउंड्स कंप्लीट हो गए। ओके, तो मैम आपको ओपन योर बुक, मैम आपको अब आई के बाद कौन सा वॉवल्स आता है? ओ। ओके, तो मैम आपको आज ओ वॉवल्स के आपकी बुक में रीड कराएंगे। ओके, सो ओपन योर बुक। बेटा अपनी बुक सब ओपन कीजिए, पेज नंबर 22। ओके, साउंड ऑफ वर्ड्स ओ, वॉवल ओ। अभी तक आपने, मैम ने आपको ए ई आई, हाउ मेनी वॉवल्स आर दीज? 5 वॉवल्स। ओके, ए ई आई ओ यू। ओके, हाउ मेनी वॉवल्स आर देयर? देयर आर 5 वॉवल्स। ओके, और मैम ने आपको कितने वॉवल्स रीड करा दिए? ए ई आई। ओके, 3 वॉवल्स। सो टुडे आई एम गोइंग टू टीच ओ, फोर्थ वॉवल ओ। ओके, yes, so open your book, page number 22. Okay, let's join the two letters by using sound of vowel O. All children speak with me. O plus B equal, O says O, B says B, O B ob. Okay, O plus D, O D odd, O plus G equal, O g og, O plus T equal, O T odd, O P op, O X ox. Okay, yes, now so look here and speak with me of sound words. Okay, J O B, j ob. J is a consonant, then O is a vowel and B is a consonants. Okay, जब J में हमने प्लस O B ऐड कर दिया बेटा, तो J O B क्या हो गया? job, job. Okay, look at the picture. Job means job. Okay, job means नौकरी. Okay, हिंदी मीनिंग्स इसका नौकरी होता है. Okay, MOB, mob, mob. Mob means भीड़. Okay, now look at the picture. ROB, rob, rob. Okay, rob means लूटना. Okay, SOB, sob, sob. Now look at the picture. यहाँ पे बेबी क्या कर रही है? गर्ल वीपिंग कर रही है ना, रो रही है. तो उसमें जब हम उसको, जो सॉब मीन्स होता है सिसकना, जो जैसे रोने की आवाज़ के बाद सिसकना होता है ना बेटा, तो उसे हम सॉब बोलते हैं. ओके, स ऑफ सॉब. नाउ नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स ओ डी, ऑट. COD, OD, ऑट, कॉट. नाउ लुक एट द पिक्चर. यहाँ पे फिश बना रखी है ना, अ बिग सी फिश. ओके, समुद्री मछली. ओके, कॉड एक फिश होती है. NOD, न ऑड. न ऑड, नॉड मीन्स होता है बेटा सिर झुकाना या सिर हिलाना. ओके, कई आंसर्स हम ऐसे देते हैं ना, सिर झुका के देते हैं, या यस या नो में ऐसे ही कर देते हैं ना, या अपना मूवमेंट करते हैं सर को ना, तो उसे बोलते हैं न ऑड. ROD, रॉड, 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 स्टील रॉड. ओके, या छड़ी भी बोल सकते हो आप. ओके, POD, पॉड. पॉड, पॉड मीन्स होती है फली. पॉड मीन्स फली. ओके, POD, पॉड. पॉड, पॉड मीन्स होती है फली. ओके, जैसे मटर की फली होगी, बीन्स फली होगी. ओके, उनको हम बोलते हैं पॉड. नाउ नेक्स्ट साउंड ऑफ वर्ड्स OG, OG, ऑग साउंड. ओके, DOG,
ओ जी, ड ऑग। नाउ लुक एट द पिक्चर, किसकी पिक्चर बना रखी है बेटा? डॉग की। ओके, एफ ओ जी, फॉग, फॉग। विंटर में क्या हो जाता है? फॉग। हम मॉर्निंग में देखते हैं ना, चारों तरफ कोहरा सा छा जाता है, तो उसको हम बोलते हैं फॉग हो रखा है। ओके, नाउ नेक्स्ट, जे जे ओ जी, ज ऑग। मॉर्निंग में हम क्या करते हैं? सुबह सुबह जॉगिंग करने जाते हैं ना, इसको जॉग। एल ओ जी, ल ऑग, लॉग, लॉग। अब लॉग, नाउ लुक एट द पिक्चर, इसमें एक लॉग बोलते हैं लकड़ी का टुकड़ा। ओके, यहाँ पे पिक्चर शो रखे ना बेटा, लुक एट द पिक्चर। यस, आप भी ऐसे ही रीड करोगे जैसे मैम ने रीड किया है। ओके, एड, आप ऐसे साउंड को जे ओ बी, ज ऑब, ऐसे करके आप पूरा कंप्लीट रीड करोगे। ओके ओके चिल्ड्रन, थैंक यू।